ये टोयोटा यारिस आई है आज हमारे पास बिल्कुल फ्रेश मॉडल, और अब हमारी बारी है इसको लेवल पे ले जाने की। पहले इसको कम्प्लीटली स्ट्रिप डाउन कर रहे हैं, सीट्स निकाल रहे हैं, मैट्स निकाल रहे हैं, पूरा इंटीरियर खोल दिया गया ताकि असली काम स्टार्ट हो सके। अब सीन स्टार्ट होता है डीएल अपग्रेड का। स्टेयरिंग पे कस्टम पोशिश जो फील भी चेंज करेगी और ग्रिप भी, और अंदर का फिनिशिंग का काम स्लोली शेप ले रहा है। और यहाँ एंट्री होती है फॉग लाइट्स की। डीएलए का सेट लगा रहे हैं जो नए ड्राइव को एक अलग लेवल पे ले जाता है। और यहाँ हम बोनट के अंदर ओरिजिनल इंस्टॉलेशन लगा रहे हैं, मतलब कि नमदा लगा रहे हैं बोनट का। ये हीट को सीधे इंजन से कैबिन में आने से रोकता है, मतलब गाड़ी अंदर से ठंडी और कंट्रोल रहेगी। और ये देखो फाइनल फ्लोर मैट, वो भी डायमंड वाले, मतलब कि डायमंड रबर फिनिश, क्लीन लुक, प्रीमियम फील देगा। अब पूरी टोयोटा यारिस एक नॉर्मल कार नहीं रही, ये प्रॉपर अपग्रेडेड मशीन बन चुकी है। वीडियो को एंड तक देखो, भी आपको टूर करवाते हैं गाड़ी का।